अस्सलाम वालेकुम टू ऑल किंग ऑफ जिनकार फैंस। क्या हाल है सब भाई होंगे। उम्मीद है जी सब भाई खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। ले जी, जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि जो मैं न्यू स्पीकर्स लाया हूँ मोनीटर स्पीकर की, वो आपको रिव्यू करवाए थे कि वो क्या चीज़ है, कैसे हैं, उनके बारे में सारी डिटेल आपको पता ही थी। तो अभी मैं ये एल्बम रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, इस टाइम ये रिकॉर्डिंग पे लगाया हुआ है, तो मैंने सोचा इसका रिव्यू बनाऊँ नए स्पीकर्स के साथ। चलें आए आपको ज़रा इसकी एक झलक सुनाता हूँ न्यू स्पीकर्स की, ये मैंने लगाए हैं। जी, ये एल्बम है, ये रिकॉर्डिंग हो जाएगा जब इस सेटअप पर स्पीकर पे मैंने रिकॉर्ड किया है, और जैसे रिकॉर्ड होगा ना तो मैं इसे एक एक सॉन्ग आपको सुनवाऊंगा हीरो एंड किंग ऑफ जिनका स्टूडियो चैनल पर। तो आप सुनकर मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको इसका रिव्यू और कैसे जिनकार बीट्स लगे हैं। सारा सेटअप ही तकरीबन अब ना मैंने न्यू कर दिया है। ये कंप्यूटर भी मैं न्यू ले आया हूँ, सेटअप सारा बिल्कुल न्यू कर दिया पकड़ के, सिर्फ आप लोगों के लिए कि आपको अच्छे से अच्छी बिल्ड क्वालिटी, अच्छे से अच्छी रिकॉर्डिंग दी जाए। सो अभी नेक्स्ट सारी अभी न्यू सेटअप पे रिकॉर्डिंग किया करूँगा, और न्यू स्पीकर्स जो मॉनिटरिंग के लिए स्पेशली बने हैं तो इन पे मॉनिटरिंग करके तब आपको ये चीज़ें सुनने को दिया करूँगा, अपलोड किया करूँगा। आप लोग सुनिएगा, एंजॉय कीजिएगा और बताइएगा कि क्या महसूस किया आपने पहले वाली रिकॉर्डिंग में और अब वाली रिकॉर्डिंग में। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, ख्याल रखिएगा।